एक कुत्ता जो बारिश के मौसम में नाली में गिर जाता है और डूबने लगता है। तभी खरगोश वहां आता है और कुत्ता को बचा लेता है। दोनों गले मिलते और दोनों अच्छा दोस्त बन जाते हैं। दोनों एक साथ खाते हैं। उसके बाद एक दिन वह लोग रोड पर घूम रहे थे। तभी एक आदमी दारू पीकर ट्रक चला रहा था और तभी उनका वहां एक्सीडेंट हो जाता है। कुत्ता तो मर जाता है खरगोश को और खरगोश विकलांग हो जाता है। खरगोश कुत्ता को याद करके रोता है।